हाय हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। मेरा नाम है आदित्य और आज मैं आपको अनबॉक्सिंग ओवरव्यू ये अगारो के एस ड्राई एंड वेट वैक्यूम क्लीनर का देने वाला हूं। तो वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक देखना। चलो तो अब अनबॉक्सिंग शुरू करते हैं। आई डोंट थिंक सो आई नीड दिस, रख देता हूँ। ये रहा इसका वैक्यूम पाइप। ओके, ये थर्माकोल है। थर्माकोल साइड पे रख के जाता हूँ। उसके बाद में ये रहा वेट वाला पाइप। सब कुछ खोल के बताता हूँ एक एक करके। ये रहा एल्यूमिनियम पाइप। वाला ये रहा मेन यूनिट। इंस्ट्रक्शन मैनुअल, nothing more in the box. I'll keep the box aside. This also. Let's check out the main unit. Wow. Come closer. चलो आ गए हम वैक्यूम क्लीनर के एकदम पास। एक बार एक क्विक लुक ले लेते हैं। ये रहा इसका हैंडल और ये देखो सबसे अच्छी बात ना, इसमें ये जो बटन दिया गया है ना, इसके ऊपर एक रबर सी पैडिंग सी दी गई है जिससे आप वेट में भी यूज़ करेंगे तो करंट वगैरह नहीं लगेगा। और ये ब्रांडिंग दी गई है और यहाँ पे जाएगा आपका सक्शन वाला पाइप और यहाँ से वो ब्लोअर वाला कनेक्शन होगा। मैं सब कुछ आपको करके बताऊँगा, ठीक है? देखना। अब मैं आपको इसको बताता हूँ इसको खोलते और बंद करते कैसे है। खोलने का सिस्टम देखो इसका कैसा है। सिर्फ है ना, इसको एक बार खींचना है, ये ऐसे खुल जाएगा। दोनों साइड पे ऐसे ही दिए गए हैं, बस ऐसे खोला बंद किया फटक से हो जाता है। तो दोनों साइड पे ऐसे ही खोलते हैं और फिर देखते हैं, ठीक है? बट उसके पहले ना इसका वायर देख लो। वायर अप्रॉक्सीमेटली आपको 5 मीटर का दिया गया है जो कि मस्त मोटी वाली क्वालिटी का है। चलो दोनों साइड अब मैं खोल के बताता हूँ। एक साइड का तो खुला ही है और दूसरा का साइड का खोलता हूँ। बस ऐसे ही रख के ऐसे खोल देना है। देखो ये रहा इसका वॉशेबल डस्ट बैग। ड्राई वैक्यूमिंग के टाइम पे इसको रहने देना होता है। इसके नीचे कचरा जमा होता है, देखो इधर। और देखो मैं अपना फेस भी देख सकता हूँ। और जब आप वेट वैक्यूम क्लीनिंग करते हैं ना, तब आपको इसको ये डस्ट बैग को निकाल देना होता है। चलो अभी ना मैं आपको इसके साथ में जो जो एसेसरीज़ आई है ना, उन सब का एक क्विक लुक दे देता हूँ। चलो दोस्तों एक क्विक लुक ले लेते हैं इसके साथ में जो भी एसेसरीज आई है उनके ऊपर। ये पाइप से स्टार्ट करता हूँ। ये इसकी एक्सटेंडेड पाइप है, ये और एक्सटेंड हो जाती है, वो मैं बताता हूँ कैसे, जो कि बहुत ही मज़ेदार वाली बात है। इसका जो ये स्विच है ना, इसके ऊपर ये स्प्रिंग वाला स्विच है, लॉक वाला। इसको अपन जितना आगे करेंगे ये उतना लॉक हो जाता है। अगर मैं इसको पूरा एक्सटेंड करूँ तो 3 फीट जितना एक्सटेंड हो जाता है, जो कि है बहुत मस्त वाली बात। और इसको वापस से अपन आगे करेंगे ना और पीछे करेंगे तो ये वापस से वैसा ही लॉक हो जाता है। और फिर ये है इसका फ़िल्टर। ये जब वैक्यूम करेंगे तब ब्लोअर की जगह पे लगेगा और जब ब्लोअर करेंगे तब वैक्यूम की जगह पे लगेगा, ताकि कचरा ना जाए अंदर मोटर में। और ये वाली जो पाइप है ये छोटी छोटी जगह पे जाके क्लीनिंग करेगी जहाँ बड़ी पाइप नहीं जा सकती। और ये वाली जो पाइप है वो वेट क्लीनिंग के लिए दी गई है, ये भी मैं आपको टेस्ट करके बताऊँगा। और ये वाली जो पाइप है ये डस्ट के लिए और कारपेट वगैरह के लिए दिया गया है। इसमें सबसे मस्त वाली बात मेरे को क्या लगी पता है क्या? इसके इधर है ना एक बटन दिया गया है, बस ये बटन दबाता है ना तो इसकी ब्रशेज ऐसे नीचे आ जाती है कि नहीं मस्त? और ये वाली जो पाइप है ये 6 फीट की है, 6 फीट, जो कि बहुत मस्त वाली क्वालिटी के साथ है। इसके साथ में इसका एक्स्ट्रा ग्रिप भी दिया गया है, देखो। और सबसे लास्ट वाली एसेसरी है ये इसकी इंस्ट्रक्शन मैनुअल। आपने इसकी अनबॉक्सिंग देख ली, ओवरव्यू देख लिया, एसेसरीज़ देख ली, तो अब टेस्टिंग करना बनता है कि नहीं? वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, चेकआउट कर लो।